आवाज करें, जल्दी करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरे कद से जो खड़ा हूं तो ये तेरा है करम, पूरे कद से जो खड़ा हूं तो ये तेरा है करम, मुझको झुकने नहीं देता है तेरा सहारा या रसूल अल्लाह। आज यकम रमजान मुबारक है, पहला रोज़ा है। मैं अपनी तरफ से और अपने सारे दोस्तों की तरफ से आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ रमजान मुबारक की। मोहतरमा डॉक्टर आयशा गौस पाशा साहिबा ने 85 अरब और 40 करोड़ रुपए का जो सप्लीमेंट्री बजट दिया, इसमें मैं खादम पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने जितने तारीखी काम करवाए हैं, जितने तारीख साल काम इनके दौर में हुए हैं, वो पिछली आप 60 साल 70 साल तारीख देख ले मुल्क की, तो इतने काम नहीं हुए। मैं जिस तरह लीडर ऑफ द अपोजिशन ने अपनी बात में कहा कि मैं टू दी पॉइंट बात करता हूं कि इन्होंने अपनी तकरीर में उस डॉक्टर यास्मीन राशिद को कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से मिला दिया। जनाब स्पीकर, ये टू दी पॉइंट है। जनाब स्पीकर, ये शोएब सिद्दीकी ने हमें ये कहा कि हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग के लोग एमपीएस ये पीटीआई में जाना चाहते थे। शर्म आनी चाहिए इनको, ये टू दी पॉइंट बात करते हैं। मैं इनको बताना चाहता हूं जनाब स्पीकर, मेरा वो कौन है, जनाब स्पीकर कार्रवाई निकाल लो। मेरा वो कायद है, उसका को मानने वाला है, मोहम्मद अरबी को मानने वाला है, हम यहूदियों को नहीं मानते। मैं इसको इनके मजम्मत करता हूँ। जनाब स्पीकर, मैं जनाब वज़ीर खजाना को, जनाब स्पीकर इन्होंने बातें तो बड़ी की, मैं ये गुजारिश करता हूँ कि जनाब स्पीकर आंखों के अंदों का इलाज तो मुमकिन है कि किसी हॉस्पिटल में हो जाए, किसी क्लिनिक में हो जाए, लेकिन जनाब स्पीकर अक्ल के अंदों का इलाज मुमकिन नहीं है। मैं ये गुजारिश करूंगा अपने खादम पंजाब से और वज़ीर खजाना साहिबा से कि ऐसे अक्ल के अंदों का जरूर इलाज करवाने के लिए हॉस्पिटल बनाया जाए। जनाब स्पीकर, मेरा वो कायद है जिसने नहरों का निजाम दुरुस्त किया, हेड से लेकर टेल तक। आज जिम्मेदारों को पानी मिल रहा है। जनाब स्पीकर, आज बारदाना वो फराहम किया जा रहा है शफाफ तरीके से। मेरा वो हल्का है जहां से 50 से ज्यादा स्कूल जनाब स्पीकर अपग्रेड हुए, जहां से 8 से 10 किलोमीटर बच्चियों को उनके वालिदैन को लेकर जाना पड़ता था पढ़ाई के लिए। आज 50 से ज्यादा स्कूल एक हल्के में अपग्रेड हुए हैं। मैं अपने खादम पंजाब का शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब स्पीकर, मेरा वो हल्का था जहां पे एक कॉलेज नहीं था, आज शहबाज स्पीड से, खादमे वाला की स्पीड से आज 2 कॉलेज कमीर में, गर्ल्स डिग्री कॉलेज और बॉयज डिग्री कॉलेज जनाब स्पीकर 2 साल की क्लीन मुद्दत में बने हैं और आज वहां पे बच्चियां और बच्चे पढ़ रहे हैं। जनाब स्पीकर 1320 किलोवाट का जो मेगावाट का जो सोलर प्रोजेक्ट है, जो हमारा पावर प्लांट बने हैं, ये 21 माह की मुद्दत में एक क्लीन अरसा में बने हैं। और जनाब स्पीकर, इसमें इन जालमों का 126 दिन का धरना भी शामिल था, जिन्होंने चाइना के सदर को इन्होंने आने से रोक दिया। ये तो वो जो लोग हैं जिन्होंने हमारी जो शहबाज स्पीड को नजर लगा दी। जनाब स्पीकर, मैं मजम्मत करता हूं इनके धरनों की, और नजर फिर भी नहीं लगी। वो खादमे वाला जिसने खेत से लेकर मंडी तक आज सड़कों के जाल बिछा दिए। जनाब स्पीकर, वो खादमे वाला जिसने आज तक सोचा नहीं था गांव में, हमने रूरल इलाका में ये सोचा ही नहीं था कि हमें भी डिफेंस जैसी सड़कें मिलेंगी। आज खादमे प्रोग्राम, रूरल रोड प्रोग्राम, जनाब स्पीकर, वो प्रोग्राम जिससे आज हमारी फसल आसानी से वो खेत से लेकर मंडियों तक आ रही। जनाब स्पीकर, नहरों का निजाम, हॉस्पिटल्स को जनाब आप देख लें, वो हॉस्पिटल्स मिनिस्टर साहब बैठे हैं, वो हॉस्पिटल जो अबंडन पड़े थे, आज वहां पे बीएचयू में 24/7 की सहूलत दी गई। जनाब स्पीकर, और आज 24 घंटे एम्बुलेंसेज मौजूद हैं। आपके मरीजों को
وہ سہولت فراہم کرتی ہیں. اور جناب اسپیکر وہاں پہ الٹرا ساؤنڈ مشین جو تاریخ میں کبھی نہیں دی گئی آج BHU پہ اویلیبل ہے. آج RHCs پہ وہ تمام سہولت موجود ہے جو ایک DHQ اور THQ لیول پہ موجود ہونی چاہیے. جناب اسپیکر ساہیوال میں 1000 بیڈ کا ہاسپٹل دیا. خادم پنجاب کا ہم کیا کیا شکریہ ادا کریں جناب اسپیکر. ایسے ایسے تاریخی اقدامات کیے ہیں. میڈیکل کالج جو ساہیوال میں بنا اور جناب آج وہاں پہ بچے اور بچیاں ڈاکٹر بن رہے. جناب اسپیکر پتہ نہیں ان کو عقل کے اندر کو نظر کیوں نہیں آتا. جناب اسپیکر مجھے افسوس ہے. جناب اسپیکر میں یہاں پہ جتنا کام ہوا ہے آپ نے میرا وہ وقت مختصر کیا. جناب اسپیکر آج یہ آخری دن ہے سیشن کا. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جناب اسپیکر. اور میں اپنے قائدین کے لیے دعا گو ہوں کہ تا حیات وہ یہاں کے وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم رہے اور ہم ان کے